Yes, we were reading in the last period objectives and significance. You know, इसपे भी question बनता है, why do we calculate it? Current ratio calculate करने के पीछे हमारा मकसद यही है to judge the liquidity position of the concern. What is the meaning of liquidity? Again, I am repeating the same line. Your ability or the ability of your company to pay off short-term debt as and when they arise, as and when they become due. देखो क्या लिखा? The objective of calculating current ratio is to assess, बार बार वही word use करता है, ability of the enterprise to meet its short-term financial obligation, that is current liabilities, pay करने में आप able हो के नहीं. It is a ratio computed to assess. Assess means to calculate short-term solvency. So another name of liquidity, you know, is short-term solvency. Liquidity का दूसरा नाम क्या है? Short-term solvency. So, किसी भी कंसर्न की शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी को असेस करने के लिए, कंप्यूट करने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए वी कैलकुलेट दिस रेशियो ऑफ द एंटरप्राइज एज ऑन दैट डेट, दैट इज द डेट व्हेन करंट रेशियो इज कंप्यूटेड. मान लो आप ये जानना चाहते हैं 31 मार्च को हमारी लिक्विडिटी पोजिशन कैसी है, तो ऑन दैट पर्टिकुलर डेट यू विल बी कैलकुलेटिंग द करंट रेशियो एंड यू विल बी असेसिंग द लिक्विडिटी पोजिशन. सो इट शोज नंबर ऑफ टाइम्स द एसेट्स आर मोर देन द करंट लाइबिलिटीज. कितने गुना ज्यादा है मेरे एसेट मेरी करंट लाइबिलिटीज के कंपैरिजन में. इन ऑर्डर टू कैलकुलेट दिस पोजीशन वी ऑलवेज कैलकुलेट आर करंट रेशियो. सो लेट्स बिगिन विद द एग्जांपल नंबर 1. बोलो जी फॉर्मूला. आई विल बी कॉलिंग इट एवरी टाइम. सी आर इज इक्वल टू सी ए डिवाइडेड बाई सी एल. ठीक है, सो करंट एसेट्स आई विल बी फाइंडिंग. करंट एसेट्स का टोटल देखिए, न्यूमिरेटर ट्रेड रिसीवेबल 2 लाख, prepaid expenses 10,000, cash and cash equivalent 30,000, short term investment is my current asset 20,000, and then machinery I will not be adding up because it is my non current asset. ठीक है, आंखें बंद करके सारे एसेट मत ऐड करने बैठ जाना. You have to search which are current and which are non current. Machinery is my non current asset. What about my current liabilities? BP 30,000, sundry creditors 80,000. Debentures I will not add because that is my long-term liability. That is my non-current liability. I will leave. What about inventory? Inventory is my asset. Asset mein add karungi. That is 40,000. What is the meaning of expense payable? Means outstanding expense. So outstanding expense is my current liability. I will be adding in my current liabilities. Chaliye ji, get the total. 2,10, 2,40, 2,60, 3,00,000. So 3 lakh is our current asset. फटाफट टोटल करना और सही. 80 plus 30, 110 plus 40, that is 1.50 lakh. So can't you apply it in the formula? Can't you fill it in the formula? This is what 3 lakh divided by 1,50,000. So it is fulfilling our rule of thumb. That is 2:1. Very easy. So what I skipped when I calculated my current liability, I skipped debentures. Because debenture is my non-current liability. When I was calculating my current asset, I skipped machinery because machinery is not my current asset. Formula lay stress to compute only current asset. So, आपको confuse करने के लिए कुछ assets और कुछ liabilities ऐसी भी होंगी which you need to skip, which are not the part of either current assets or of current liability. Right? Example number 1 done. Example number 2 पे आइए जल्दी से. Let's see example number 2. Once again, formula is current assets over current liabilities. Every time you need to remind the formula, recall the formula. This is current ratio means CR, that is equal to current assets over current liabilities. Here I calculate current assets. Here I will calculate current liabilities. Formula थोड़ा सा change होगा बेटे. पहले अभी मैं content नहीं पढ़वा रही. एक दो balance sheet equations देखना. ठीक है. बैलेंस शीट की जब मैं एसेट पार्ट की बात करती हूँ, मैंने बोला हुआ है ना कंपनी की बैलेंस शीट अब साइड वाइज नहीं चलती, पार्ट वाइज चलती है. पार्ट 1 लायबिलिटी होता है, पार्ट 2 एसेट होता है. एसेट में दो तरह के एसेट होते हैं, फिक्स एसेट और करंट एसेट. फिक्स एसेट के आगे दो टाइप्स होती हैं, टेंजिबल और इनटेंजिबल. ठीक है, तो फिक्स एसेट को इस क्लास में मैं बोला करूंगी नॉन करंट एसेट प्लस करंट एसेट प्लस नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, क्योंकि इन्वेस्टमेंट को हमेशा वो सेपरेट हेडिंग में लिखता है. इट मींस कि एसेट साइड में 3 चीजें आनी, याद रखना आपको, तो आपको मिसिंग वैल्यू निकलनी अगले क्वेश्चन में, क्योंकि अगला क्वेश्चन ही उसने कॉम्प्लिकेटेड बना दिया. डायरेक्टली वी डोंट हैव द फिगर्स,
of the formula means directly I am not able to find out the numerator and denominator of the formula, right? तो आपको ये याद रखना है balance sheet की asset part में क्या क्या आता है, बोलो क्या क्या लिखा मैंने, नॉन करंट एसेट प्लस करंट एसेट प्लस नॉन करंट इन्वेस्टमेंट। अगर मैं लाइबिलिटी पार्ट की बात करूं तो मेरे पास क्या क्या आता है, दैट इज इक्विटी प्लस डिबेंचर्स, ठीक है, अभी मैं इसके बारे में बताती हूँ, प्लस करंट लाइबिलिटीज। इक्विटी मीन्स इक्विटी शेयर कैपिटल प्लस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व एंड सरप्लस। डिबेंचर्स में नॉन करंट लाइबिलिटी मीन्स डिबेंचर्स भी आएंगे, लोन भी आएगा, प्लस करंट लाइबिलिटी। ये कुछ चीजें हैं जो आम तौर पे होंगी, ठीक है, क्योंकि हमने फर्स्ट चैप्टर नहीं किया तो फर्स्ट चैप्टर में सारे बैलेंस शीट के कंटेंट हैं, तो इस चैप्टर में जो जो यूज होना है मैंने आपको बता दिया। अब व्हाट इज द मीनिंग ऑफ बैलेंस शीट इक्वेशन, बैलेंस शीट इक्वेशन आपको अगर थोड़ा सा याद हो, प्लस वन का अकाउंटिंग इक्वेशन, अकाउंटिंग इक्वेशन क्या कहा करती थी, एसेट इज इक्वल टू लाइबिलिटी प्लस कैपिटल। अगर आपको बैलेंस शीट के एसेट का टोटल पता है तो आप लाइबिलिटीज निकाल सकते हैं, ठीक है, अगर आपको लाइबिलिटीज पता है तो आप इजीली एसेट निकाल सकते हो, तो कुछ ना कुछ मिसिंग वैल्यू अगर होगी तो वी कैन अप्लाई दिस इक्वेशन एंड वी विल बी फाइंडिंग द मिसिंग वैल्यू, ठीक है। अगले क्वेश्चन में कुछ ऐसा ही इक्वेशन में अप्लाई करूंगी, आई एम रिपीटिंग, टोटल ऑफ एसेट शुड बी इक्वल टू टोटल ऑफ लाइबिलिटी, दिस यू नो, और लाइबिलिटी में कैपिटल एड होगी क्योंकि ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, वहां पे तो सोल प्रोप्राइटर होता था तो एक ही तरह की कैपिटल होती थी, क्योंकि ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी है तो यहाँ पे शेयर कैपिटल हुआ करे, एक इक्विटी शेयर कैपिटल होती है, एक प्रेफरेंस शेयर कैपिटल होती है, क्योंकि दे आर द ओनर ऑफ द कंसर्न, ओनर ऑफ द कंपनी, एक्चुअल रिस्क बेयरर्स, सो दे हैव द राइट ओवर रिजर्व एंड सरप्लस, रिजर्व एंड सरप्लस पे भी उनका राइट रहता है, सो दैट्स व्हाई रिजर्व एंड सरप्लस वी विल आल्सो राइट इन आवर इक्विटी शेयर कैपिटल। ये कुछ बातें अगर आप याद रखोगे, ये इक्वेशंस अगर आप लिख के रखोगे, दैट विल हेल्प यू अलॉट थ्रू आउट द चैप्टर, थ्रू आउट द चैप्टर कहीं ना कहीं ये इक्वेशंस यूज ही होंगी। चलिए जी अब इंफॉर्मेशन पढ़ते हैं, we have in the question whatever he is saying that I am writing so that we can establish the relationship, he is talking about total assets is equal to 3 lakh, he is talking about fixed assets 1,60,000, he is talking about shareholder funds 2 lakh, he is saying non current liabilities 80,000, he is giving me non current investment 1 lakh। कहीं पे भी क्वेश्चन में डायरेक्ट करंट एसेट नहीं है, डायरेक्ट करंट लाइबिलिटीज नहीं, आई विल बी यूजिंग दिस दीज टू टर्म्स वी नो, ध्यान से देखना जो मैं लिखूंगी, विल यू एग्री, वी नो टोटल एसेट्स इज इक्वल टू फिक्स्ड एसेट प्लस करंट एसेट प्लस नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, विल यू एग्री, एसेट तीन तरह के तो है, एक नॉन करंट एसेट विच इंक्लूड्स फर्नीचर फिक्स्चर लैंड एंड बिल्डिंग प्लांट एंड मशीनरी एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है, करंट एसेट्स तो ये कहीं पे फॉर्मूला में मेरे को चाहिए, है ना। अब टोटल एसेट उसने मेरे को दे रखे है 3 लाख, फिक्स एसेट की वैल्यू उसने मेरे को दे रखी है 160, करंट एसेट मेरे को निकालना है, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट भी तो दे रखी है 1 लाख, दोनों की वैल्यू मैंने पुट कर दी, बट इफ आई डोंट नो दिस फॉर्मूला हाउ कैन आई कैलकुलेट द मिसिंग वैल्यू। इसलिए बैलेंस शीट की इक्वेशन बनाते हुए आपने ये देखना है कि बैलेंस शीट के एसेट पार्ट में क्या क्या आता है, तीन तरह के एसेट ही आते हैं भाई, कौन कौन से बोलो, नॉन करंट एसेट विच इज ऑल्सो नेम्ड एज फिक्स्ड एसेट विच इज फर्दर बीइंग कैटेगराइज इनटू 2 पार्ट्स, वन इज फिक्स्ड टेंजिबल एंड अनदर इज फिक्स्ड इनटेंजिबल, ठीक है, वो आगे जाके बाइफर्केशन वो भी यूज होगी। देन करंट एसेट विच इंक्लूड इन्वेंट्री डेटर्स बीआर कैश इन हैंड कैश एट बैंक एटसेट्रा एटसेट्रा, देन नॉन करंट इन्वेस्टमेंट विच इज टू बी मैच्योर्ड फॉर अ पीरियड मोर देन 1 ईयर। सो ये 2 फिगर्स आपको दे रखी हैं, इधर 3 लाख टोटल है, 260 ये बना, इट मीन्स की 40,000 करंट एसेट हो गए। फॉर्मूला का न्यूमिरेटर आपको पता चल गया, इज इट क्लियर नाउ। अब एक इक्वेशन में और यूज करूंगी, वी नो टोटल ऑफ एसेट इज इक्वल टू टोटल ऑफ लाइबिलिटी, जो एसेट साइड का टोटल है वही लाइबिलिटी साइड का टोटल होता है, टोटल ऑफ एसेट्स आर 3 लाख। लाइबिलिटी में मेरे पास क्या क्या आता है, इक्विटी प्लस प्रेफरेंस प्लस नॉन करंट लाइबिलिटीज प्लस करंट लाइबिलिटीज, एम आई करेक्ट, 4 चीजें आती हैं, इक्विटी प्लस प्रेफरेंस, रिजर्व एंड सरप्लस इसका पार्ट ही रहता है इसलिए मैं अलग से नहीं लिखती, नॉन करंट लाइबिलिटीज और करंट लाइबिलिटी, ये एक ऐसी टर्म है जो मेरे को फॉर्मूला में चाहिए,
और मेरे को पता है इन चारों का टोटल मिला के कितना होना चाहिए, 3 लाख। हमें क्या दे रखा है क्वेश्चन में, 3 लाख इज इक्वल टू शेयर होल्डर फंड्स। इन दोनों को ऐड कर लो और रिजर्व और सरप्लस बीच में ऐड कर दो तो ये शेयर होल्डर फंड्स है। इक्विटी शेयर होल्डर्स प्लस प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स प्लस रिजर्व एंड सरप्लस मेक्स शेयर होल्डर फंड्स। इन दोनों की जगह मैं 2 लाख लिखूंगी। नॉन करंट लाइबिलिटीज आपको दे रखी है 80,000, मैं 80,000 लिखूंगी। कांट आई कैलकुलेट करंट लाइबिलिटी, 20,000। इफ करंट एसेट्स आर 40, फॉर्मूले में पुट करो, करंट लाइबिलिटीज आर 20, अगेन योर आंसर कम्स टू यू 2:1। जब तक रिलेशन नहीं पता और फॉर्मूला आप डिराइव नहीं कर पाओगे। तीन चीजें मैंने नहीं आपको सिखाई, यू शुड हैव एन आइडिया कि बैलेंस शीट की लाइबिलिटी का टोटल हमेशा बैलेंस शीट की एसेट के टोटल के बराबर हो। एसेट में मैक्सिमम 3 चीजें हैं, वन इज नॉन करंट एसेट, अनदर इज नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, एंड थर्ड नंबर पे करंट एसेट। 3 चीजें लाइबिलिटी में इक्विटी कैपिटल प्लस प्रेफरेंस कैपिटल प्लस नॉन करंट लाइबिलिटी प्लस करंट लाइबिलिटी, वहां पे भी कुल मिला के 3 ही चीजें हैं, क्योंकि इक्विटी और प्रेफरेंस को वो शेयर होल्डर फंड कहते हैं। ठीक है, धीरे धीरे यू विल स्टार्ट लर्निंग द कॉन्सेप्ट। और ये सारी चीजें उसने नहीं लिखी कहीं पे भी क्वेश्चन में, उसने डायरेक्ट फॉर्मूला एक बना दिया और हमें वो पता ही नहीं है बैकग्राउंड। अनलेस एंड अंटिल यू आर नॉट नोइंग द बैकग्राउंड ऑफ अ फॉर्मूला, हाउ कैन यू पुट दीज मिसिंग वैल्यूज इन द फॉर्मूला। डायरेक्टली क्वेश्चन में कुछ भी गिवन नहीं था, ना करंट एसेट डायरेक्टली गिवन थे, ना करंट लाइबिलिटीज डायरेक्टली गिवन थी। I applied these balance sheet equations and I calculated my missing values, that is in the form of current assets and current liabilities. Will you be able to get? याद रहेगा आपको, ठीक है? So with practice again you will learn it. आगे चलिए, third पे आ जाइए. Come at the third illustration. फिर back exercise question देखिए. 5 illustration करने के बाद अगर time बचेगा तो we will see the back exercise question. Still 30 minutes are there. जिनको टाइम बार बार पूछने की आदत है, फॉर देम आई एम चलिंग। और क्या, 5 मिनट में मैंने 2 इलस्ट्रेशन करवा दी, देखो मेरी स्पीड। Example 3, करंट एसेट्स आर डायरेक्टली गिवन 4 लाख, इन्वेंट्री इज गिवन 2 लाख, वर्किंग कैपिटल इज गिवन 2,40,000। बच्चों इस क्वेश्चन में एक नई चीज मैं आपको सिखाऊंगी, वर्किंग कैपिटल का एक फॉर्मूला रहता है, करंट एसेट्स माइनस करंट लायबिलिटी इज इक्वल टू 2.40 लाख। आप जीरोस के साथ लिखोगे, ठीक है? अब इस फॉर्मूला में करंट एसेट आई विल बी पुटिंग 4 लाख, ये इधर आके माइनस हो जाएंगी, तो करंट लायबिलिटीज आपके पास आनी जाएंगी 160। इक्वेशन सॉल्व कर रही हूं ना मैं, ठीक है? सो करंट लायबिलिटी आई कैलकुलेटेड, करंट एसेट कितने होंगे, 6 लाख होंगे कि 4 लाख होंगे या 2 लाख होंगे? करंट एसेट्स कितने होंगे, इन्वेंट्री उसने अलग से दी है, करंट एसेट अलग से, बिल्कुल ठीक है? बिकॉज ही हिमसेल्फ इज सेइंग करंट एसेट, दैट करंट एसेट ऑलरेडी इंक्लूड 2 लाख इन्वेंट्री इन इट। अगर वर्ड लिखा होता अदर करंट एसेट, तब कितने करंट एसेट हो? अगर करंट एसेट के आगे वर्ड अदर लिख देता तो यस, इन्वेंट्री को छोड़ के बाकी के करंट एसेट 4 है, इन्वेंट्री एड की जाएगी तब करंट एसेट 6 लाख होते। वर्डिंग मतलब एक वर्ड और लिख देना विल चेंज द होल सीन। अब उसने हमें क्या लिखा है, ओनली करंट एसेट। क्वेश्चन, व्हाट इट मींस, दिस ग्रैंड टोटल इज ऑलरेडी इंक्लूडिंग इन्वेंट्री, तो इन्वेंट्री मत ऐड करने बैठ जाना दोबारा, ये इन्वेंट्री ऑलरेडी इसमें है, ये फिगर आपको कंफ्यूज करने को दी है। एम आई क्लियर टू एवरीवन? सो व्हाट इज द न्यूमिनेटर हियर इन द फॉर्मूला, दैट इज 4 लाख, व्हाट इज द डिनोमिनेटर इन द फॉर्मूला, 1.60, कितना आंसर आएगा, 2.5, सो मोर देन आवर रूल ऑफ थंब, तो 2.5:1 तक हम अफोर्ड करते हैं, इतना ज्यादा हो सकता है, 2.5 गुना ज्यादा हो सकते हैं मेरे करंट एसेट, नो नीड टू वरी। वेन एवर इट विल बी टू हाई, वेरी हाई, देन वी विल बी स्ट्रेसिंग कि अननेसेसरली ब्लॉकेज नहीं करनी चाहिए करंट एसेट में। सो दिस इज आवर इंटरप्रिटेशन फॉर द रेशियो। कम एट 4, व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ वर्किंग कैपिटल, आई टोल्ड यू, ओके, अगर मैं बोलूं वर्किंग कैपिटल इज एक्सेस ऑफ करंट एसेट्स ओवर करंट लायबिलिटी, विल यू एग्री? एक्सेस ऑफ करंट एसेट्स ओवर करंट लायबिलिटी इज कॉल्ड वर्किंग कैपिटल, विल यू एग्री? एक्सेस ऑफ करंट एसेट्स ओवर करंट लायबिलिटी इज कॉल्ड वर्किंग कैपिटल, विल यू एग्री? डिफरेंस ऑफ करंट एसेट्स एंड करंट लायबिलिटी इज कॉल्ड वर्किंग कैपिटल, विल यू एग्री? तो दोनों तरह से आ सकता है, कितने करंट एसेट करंट लायबिलिटी से ज्यादा है वही तो वर्किंग कैपिटल है, ठीक है? मींस लायबिलिटीज की पेमेंट करने के बाद जो आपके पास बच जाता है वही तो आपकी वर्किंग कैपिटल है, एंड दैट वर्किंग कैपिटल यू विल बी यूजिंग टू मीट योर डे टू डे एक्सपेंसेस।
डेली के खर्चे मीट करने के लिए जो पैसा आपको कैश इन हैंड चाहिए वही तो वर्किंग कैपिटल है, ठीक है। डेली ऑपरेशंस को स्मूथली चलाने के लिए जो कैपिटल हमेशा मेरे हाथों में रहनी चाहिए, मींस मेरे कैश बॉक्स में रहनी चाहिए। यू नो, करोड़ों की एफडीज हैं बैंक में और ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू सामान आया है, हमारे कैश बॉक्स में 5,000 भी नहीं है। हम उसे कहते हैं वेट कर, हम बैंक से निकलवा के लाते हैं। इट मींस कि मेरी लिक्विडिटी पोजीशन इज वेरी पुअर। आई एम रिपीटिंग द लाइन, आई डू हैव 5 crores डिपॉजिटेड इन माई बैंक इन द फॉर्म ऑफ एफडी इन माई कंपनी, राइट, बट आई एम लैकिंग दैट कैश इन हैंड। ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू सामान आया है, 5,000 किराया है, मैं उसे बोलती हूँ 10 मिनट वेट कर, मैं क्लर्क को भेज रही हूँ, मैं बैंक से निकलवा के लाती हूँ, मींस मेरी लिक्विडिटी पोजीशन बहुत पुअर है, मेरे को कैश इन हैंड रखना है। 10-15-50 हजार रखो अपने स्केल को देखते हुए। ये थोड़ा ना कि रिक्शा वाला आया और 20 रुपए मांग रहा है, थोड़ा सा सामान आया तो आपके पास 20 रुपए कैश भी नहीं है, उसे थोड़ा ना पेटीएम करोगे, तो इतना कैश तो रखेंगे ना। यू आर गेटिंग मी? सो कैश शुड बी देयर बिकॉज कैश इज अल्टीमेटली शोइंग द स्मूथ रनिंग ऑफ योर बिजनेस। सम लिक्विडिटी और लिक्विड फॉर्म ऑफ कैश शुड ऑलवेज बी रेडी इन योर कैश बॉक्स। आपके कैश बॉक्स में इतना पैसा जरूर होना चाहिए कि डेली के जो एक्सपेंसिस है वो आप अच्छे ढंग से पे कर सको। दो नाउ इज अ टाइम ऑफ कैशलेस सोसाइटी, नाउ देयर इज अ टाइम ऑफ डेबिट कार्ड एंड क्रेडिट कार्ड सिस्टम, लेकिन फिर भी कुछ छोटी छोटी ट्रांजेक्शन के लिए कैश चाहिए होगा, ठीक है ना। जहां पे मेरा पेटीएम नहीं चलता, जहां पे मेरा डेबिट और क्रेडिट कार्ड नहीं चलता, उसके लिए जैसे मेरे को मजदूर को दिहाड़ी देनी है, 2 लेबरर मैंने लगाए हैं, 500 रुपया उनकी दिहाड़ी है, 1,000 देना है, तो उनके पास पेटीएम नहीं है, राइट, उनका अकाउंट बैंक के साथ लिंक नहीं है या मोबाइल फोन लिंक नहीं है, हाउ कैन आई मेक द पेमेंट टू देम, और उनको अपने डेली खर्चे करने के लिए हार्ड कैश ही चाहिए, तो आई शुड हैव समथिंग इन द फॉर्म ऑफ हार्ड कैश विद मी, दिस शोज माई लिक्विडिटी, ठीक है। मींस आपकी सॉल्वेंसी जितनी मर्जी हाई हो, लेकिन अगर आपकी लिक्विडिटी पोजीशन पुअर है, इट मींस कि योर फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज पुअर। आपको अपने फंड्स को इस ढंग से मैनेज करना है कि लिक्विडिटी पोजीशन को भी मेंटेन करके रखना है। दिस वाज द क्रक्स ऑफ दिस इलस्ट्रेशन। ओके, सी फोर्थ इलस्ट्रेशन, पढ़ो कंटेंट, अदरवाइज आई विल राइट ओवरऑल कंटेंट्स गिवन इन द क्वेश्चन ऑन द बोर्ड। आई एम रिपीटिंग द फॉर्मूला वंस अगेन। करंट रेशियो इज इक्वल टू करंट एसेट्स ओवर current liability, right? So this is example number 4. What he's saying, current assets are directly given 5,25,000, whatever he is giving, I am writing on the board. Inventories plural mein kyun likha, aur kehta is inventory mein loose tools bhi hain, that is 75,000. Okay, done. We have working capital, I call it WC 225, आपको बोला है करंट रेशियो निकालो। मैं पहले इस फॉर्मूला को यूज करूंगी बिकॉज ये फॉर्मूला मेरे को करंट लाइबिलिटीज बताए, isn't it? So इसका फॉर्मूला क्या है, करंट एसेट्स माइनस करंट लाइबिलिटी, दैट इज एक्सेस ऑफ बोलो फॉर्मूला मेरे साथ, एक्सेस ऑफ करंट एसेट्स ओवर करंट लाइबिलिटी इज कॉल्ड वर्किंग कैपिटल, राइट। सो करंट एसेट्स वी हैव 525, आई पुट इट वैल्यू, इट्स वैल्यू हियर 5,25,000, और वर्किंग कैपिटल कितनी है, एक स्टेप मैं बीच में से स्किप कर रही हूँ, 225 इधर आके माइनस हो गया, करंट लाइबिलिटी का माइनस हट के उधर चला गया, इट मींस कि 3 lakh इज योर करंट लाइबिलिटी। नाउ इट्स माय टर्न टू कैलकुलेट व्हाट करंट एसेट में, मेरे को एक बार सोच विचार करना है, करंट एसेट ये है, इस करंट एसेट में ऑलरेडी इन्वेंट्री है, अगर ऑलरेडी इन्वेंट्रीज में 2 lakh है और उस 2 lakh में 75,000 लूज टूल है, मेरी तो थ्योरी कहती है लूज टूल्स नहीं लेने, इट मींस कि 525 में से मैं 75 माइनस करूंगी, बस अभी फर्स्ट पीरियड में करवाया, लूज टूल्स एंड स्पेयर पार्ट्स शुड नॉट बी द पार्ट ऑफ माय करंट एसेट, इन्वेंट्री शुड बी द पार्ट ऑफ माय करंट एसेट, बट अगर उस इन्वेंट्री में लूज टूल्स हैं तो दैट शुड बी एक्सक्लूडेड, आई एम एक्सक्लूडिंग इट। 525 में से 75 जब माइनस करते हैं तो 450 बन जाएंगे। नाउ करंट एसेट फॉर द पर्पस ऑफ करंट रेशियो, अदरवाइज लूज टूल्स आर द पार्ट ऑफ करंट एसेट, लेकिन फॉर द पर्पस ऑफ करंट रेशियो लूज टूल्स आर ऑलवेज एक्सक्लूडेड, स्पेयर पार्ट्स आर ऑलवेज एक्सक्लूडेड, सो माय करंट एसेट्स आर 525 माइनस लूज टूल्स, दैट इज 75,000, इट कम्स टू मी 450। कांट यू अप्लाई द फॉर्मूला नाउ, करंट एसेट्स आर 450, करंट लाइबिलिटीज आर 3 lakh, दिस इज 3, दिस इज 2, 1 point, सो इट इज लेसर देन माई रूल ऑफ थम,
What you may suggest to this company? Company should improve. कैसे improve हो सकता है? Company को 1.5 से 2:1 पे लेके आना है. तो कैसे improve? आप क्या suggestion दो? Let's interpret it. या तो करंट एसेट बढ़ा दे या करंट लाइबिलिटी कम कर दे तो भी तो इंप्रूव हो जाएगा. डिनोमिनेटर अगर कम हो जाएगा मैथ्स के स्टूडेंट्स कैन इजीली गेट इट. अगर डिनोमिनेटर भी रिड्यूस हो जाता है तो भी तो रेशियो इंप्रूव होगी. सो वी कैन सजेस्ट टू द कंपनी ईदर टू पे ऑफ करंट लाइबिलिटीज तो वो कम हो जाएंगी और टू इंक्रीज द करंट एसेट तो इट कैन इंप्रूव. इस तरह की इंटरप्रिटेशन भी आ सकती है. हाउ कैन यू इंप्रूव? ठीक है, लाइक अगर मैं एक ऑप्शन लिखती हूँ करंट एसेट शुड बी इंक्रीज, दूसरा मैं लिखती हूँ करंट लाइबिलिटीज आर टू बी रिड्यूस, तीसरा मैं लिखती हूँ बोथ ए एंड बी. यस बोथ ए एंड नन ऑफ दीस, फोर्थ वो तो वैसे ही क्रॉस है. ठीक है, सो इन एनी वे द क्वेश्चन कैन बी फ्रेम्ड. इट ऑल डिपेंड्स अपॉन योर एनालिटिकल बेस. ठीक है, हाउ यू एनालाइज द थिंग्स. चैप्टर सभी ने सारे करके जाने हैं, वहां पे दिमाग कितना चलना है क्योंकि एमसीक्यूज है, क्योंकि केस स्टडीज है. सो हाउ यू अप्लाई योर माइंड एट द टाइम, how you recall the things at that time, how you relate the things at that time, that matters a lot. ठीक है, तो जब कभी भी preparation start करेंगे और class में सुनते हैं कुछ भी अलग किसी भी subject का teacher कुछ बताता है, please note it down. क्योंकि it is a human psychology, it is a human memory which is very short. class में बैठे बैठे लगता है सब कुछ समझ आ गया, लेकिन जब दोबारा revise करेंगे तो आधा तो भूल चुका होगा. better है कि जो भी मैं अलग से बताती हूँ उसे लिख लिया करो. ठीक है, so that you can relate the things when you will revise. और बेटर है बुक पे ही लिखो, क्योंकि बुक से हम लोग प्रेपरेशन करते हैं स्पेशली ऑफ अकाउंट्स. ठीक है, बुक जब आप खोलोगे तो आपको फिर थोड़ा थोड़ा याद आना शुरू हो जाएगा, हाँ मैम ने इसको ऐसे बताया था. सो दैट विल हेल्प यू अ लॉट व्हेन यू विल रिवाइज द चैप्टर. डन, आंसर इज मैचिंग. फिफ्थ इलस्ट्रेशन पे आइए. कम एट फिफ्थ इलस्ट्रेशन, पढ़िए. सारे कंटेंट मैं लिख रही हूँ बोर्ड पे, यू जस्ट रिलेट द थिंग्स. देखो सब कुछ दे रखा है हमें कि कुछ निकालने की जरूरत पड़ेगी. Once again, I will write the formula. This is example number 5th. Once again, my current ratio is equal to current assets over current liabilities. Right? हमें जो जो दे रखा है, that I will write. जैसे ही मैं working capital को देखती हूँ ना, मैं उसी time रुक जाती. मेरे को लगता है कि मेरे को पहले इसे elaborate करना. इसकी help से अगर कोई missing value निकलती है, तो मैं निकालूँगी. This is equal to current assets minus current liability is equal to 9 lakh. Has he given anything about current assets? He has not given. So I will be using one equation. Total assets is equal to non-current assets plus current assets plus non-current investments. ठीक है जी? नहीं दी तो मैं इसे nil put कर दूंगी, but I should remember कि तीन assets का total हमारा total assets बनता है. So total assets he is giving me 45 lakh. जिसमें से non-current asset he is giving 33 lakh. Current asset मेरे को निकालने हैं. This I will be assuming nil. जरूरी नहीं है कि हर फर्म के पास नॉन करंट इन्वेस्टमेंट हो, नहीं है तो ना सही. दोनों को माइनस किया, 12 लाख मेरे करंट एसेट आ गए. कांट यू पुट 12 लाख हियर? ठीक है, सो दिस विल बी 12 लाख. 9 लाख इधर आके माइनस हुआ. करंट लाइबिलिटीज आई कैलकुलेटेड 3 लाख. करंट एसेट्स आर 12 लाख. करंट लाइबिलिटीज आर 3 लाख. 4:1 मोर देन माय सेटिस्फैक्टरी रेशियो. हाँ, पुअर मैनेजमेंट ऑफ फंड. इससे ज्यादा और बढ़ाने की कोशिश मत करना. This will be our suggestion to the company. 4:1 still tolerable, but if you will be exceeding this limit, then this will lead to inefficient management of the funds or poor management of the funds. नहीं नहीं, interpretation मैंने बोला किसी भी form में वो question पूछ सकता है. He can ask from you, is it efficiently managed? ठीक है, what will be the consequence of it? It will be leading to poor management of funds, right? So आपको पता होना चाहिए. So you are able to relate it now. चलिए back exercise question देखिए. Come at the back exercise question, no personal comments. फटाफट पेज ओपन करो. फर्स्ट क्वेश्चन मैं नहीं करवाऊंगी, वहां पे आपको ढूंढना है. मैं सीधा 8, 9 बैक चलते हैं. 9th क्वेश्चन देखो, पेज नंबर है 4.101, शगुन वाला नंबर. ठीक है, चलो 9th क्वेश्चन आई विल सॉल्व. बैक चलेंगे 9, 8, 7 जितने हो जाएंगे. You have to increase your pace to understand the things, because the things are very easy. You should be able to relate the things only. ठीक है, चलिए जी 9th question देखिए, देखते हैं क्या नया है. Yes, whatever he is giving, firstly I am writing current assets are 7,50,000. Working capital is
2,50,000, बस जी रुक गया। कैसे? करंट एसेट न्यूमिरेटर फॉर्मूला में गिवन है, डिनोमिनेटर आई कैन इजिली कैलकुलेट। सो करंट एसेट्स आर 7,50,000, 250 इधर आके माइनस किया, करंट लाइबिलिटीज आ गई, करंट लाइबिलिटीज कम्स टू अस 5 लाख, 7,50,000 डिवाइडेड बाय 5 लाख इज इक्वल टू योर करंट रेशियो। क्या आंसर आया? 25 के टेबल पे 3 और 2, 1.5:1। कंपनी शुड इंप्रूव इट बिकॉज रूल ऑफ थंब स्टेट्स इट शुड बी 2:1। So your current assets should always be double than your current liabilities. Then we will be saying, yeah, yes, your liquidity position is good. But hereby it is lesser than double of your current liability. So it is inappropriate. Company should improve it either by increasing the current assets or by decreasing the current liabilities. We will be in a position to improve it. ठीक है जी, चलें आगे। चलो, this was 9th. 8th देखो, come at 8th. Yes, online students, if you are having any doubt, you can ask. 8th, देखिए, working capital 9 lakh, total debts TD, total debts 19,50,000, this is decimal. लॉन्ग टर्म डेट 15 लाख, कैलकुलेट करंट रेशियो। चलो जी, वर्किंग कैपिटल को यूज करेंगे बाद में, पहले टोटल डेट का मतलब क्या है। टोटल डेट इज इक्वल टू नॉन करंट लाइबिलिटी प्लस करंट लाइबिलिटी, मतलब शॉर्ट टर्म डेट और लॉन्ग टर्म डेट को ऐड कर दो तभी टोटल डेट बने होंगे। टोटल डेट है 19.5 लाख, जिसमें से लॉन्ग टर्म डेट माइनस कर दो तो करंट लाइबिलिटी नहीं आ जाएगी, 4.5 लाख करंट लाइबिलिटी आ गई भाई। Can't you use now working capital's formula? That is equal to current assets minus current liability is equal to 9 lakh. Current assets I need to calculate. 9 lakh ye udhar jaake plus ho jayega, 4.5 lakh. 13,50,000 will be your current asset. Kya karein? Current assets over current liability is equal to current ratio. 13,50,000 divided by 4,50,000. Is equal to current ratio 3:1. So this is tolerable. To this extent, it is tolerable. It's not very high. Very high will be when it will be more than 4 times, 5 times, 6 times, 7 times. Then we will be saying it is poor management. 3 times, 3.5, 4 तक, ठीक है? ठीक है? जब 2 को exceed करता है और 4 तक रहता है तो हम उसे high ratio कहते हैं. It's okay. Whenever it becomes very high, like 5 times, 6 times, 7 times, 10 times, then we call it very high, which is not tolerable. We should not invest this much in your current asset. Current asset mein itna jyada invest karne ki zarurat nahi hai. It is going to be sheer wastage of our funds, right? Seventh karo. Seventh apne aap karo. Solve seventh question on your own. Hurry up. Saransh ji, seventh question karna hai. Aapke paas book hai. Khidki ko chhod do, kahin nahi bhaag ke jayegi wo. Nahi, abhi karo. आपके पास पेन नहीं है, पेन मिल जाता है आपको। और